इस बदलते मौसम में बुखार, सर्दी, खांसी, बदन दर्द, कमजोरी का होना और मुंह तीता लगना या मुंह का स्वाद बदल जाना, ऐसी समस्याएं काफ़ी कॉमन हो गई हैं। इसमें अक्सर देखा जाता है कि बुखार जो होता है 3 से 5 दिन में ठीक हो जा रहा है, लेकिन कमजोरी, बदन दर्द, सुस्ती लगभग 1 हफ्ता 10 दिन तक रह जाता है। इस मौसम में कॉमनली ये बीमारियां वायरल इन्फेक्शंस की वजह से हो रही हैं। बारिश के बाद अक्सर ये बीमारियां बढ़ जाती हैं। इनका कॉमन कारण है फ्लू का होना या कोरोना वायरस का होना या उन्हीं के ग्रुप के कोई और दूसरे वायरसेस का होना। लेकिन अगर तेज़ बुखार हो, बुखार के साथ ठंड लग रहा हो, तो टाइफाइड और मलेरिया की जांच ज़रूर कराएं, क्योंकि बरसात के बाद ये सारी बीमारियां भी बढ़ जाती हैं।